लगातार मुलाकात, राष्ट्रीय नेताओं की मुलाकात हो रही। खड़गे जी से अभी वहाँ भी बेंगलुरु में भी जो शपथ ग्रहण था उसमें सभी राष्ट्रीय नेता वहाँ उपस्थित थे, वहाँ भी मुलाकात हुई। सौभाग्य से नीतीश कुमार जी हम लोग साथ ही बैठे थे, तो अभियान के बारे में बातचीत भी हो रही थी। तो अच्छा है, एक वरिष्ठ नेता सारे विपक्ष को एकजुट करने के अभियान में लगे हुए हैं और मुझे विश्वास है कि नीतीश कुमार जी इसमें सफल होंगे। जो ऑर्डिनेंस ला इसको किस रूप में देखते हैं सर? कौन सा?